हेलो एवरीवन, यहाँ पे आप जो ड्राइंग देख पा रहे हैं G+1 बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन ड्राइंग है। यहाँ पे शॉप के लिए ड्राइंग बनाया गया है और यहाँ पे आरसीसी कॉलम ब्रिक वर्क प्लिंथ का काम फिलहाल चल रहा है। और जैसे यहाँ पे देख पा रहे हैं पूरे शॉप के लिए ये ड्राइंग है। और यहाँ पे आपका ICC गोल्ड एंड टाटा स्टील का यूज़ किया गया है। और जैसे यहाँ पे ब्रिक देख पा रहे हैं कि कंपनी का है और आपका ग्रेड A ब्रिक है। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। थैंक यू।